आखिर क्यों आती है एक दूसरे को देखकर उबासी? शायद आप भी इस बात का रीजन नहीं जानते होंगे। इसके पीछे एक वैज्ञानिक कारण है। साल 2004 में म्यूनिख की साइकियाट्रिक यूनिवर्सिटी हॉस्पिटल में एक रिसर्च हुई। इसमें 300 लोगों पर की गई रिसर्च में 50% लोग ऐसे थे जो दूसरों को देखने के बाद उबासी लेने लगे। वैज्ञानिकों का मानना है कि जब किसी को उबासी लेते हुए इंसान देखता है तो उसका मिरर न्यूरॉन सिस्टम एक्टिव हो जाता है और वो उसे नकल करने के लिए प्रेरित करता है। एक दिलचस्प बात प्रोफेसर गैलप की रिसर्च में की गई। ये रिसर्च एनिमल बिहेवियर के नाम से जर्नल में प्रकाशित हुई, जिसमें गैलप कहते हैं कि एक को देखकर दूसरे को आने वाली उबासी सिर्फ उन समूह में होती है जो सामाजिक रूप से एक दूसरे को जानते हैं। साल 2020 में हुई एक स्टडी में भी देखा गया कि हाथी के साथ रहने वाले महावत जब उबासी लेते थे तो हाथी भी उबासी लेते थे, क्योंकि वे उनसे सामाजिक तौर पर जुड़े हुए थे।